Hello students, welcome to Saransh Biology. We are continuing with the life processes chapter from class 10th. Up till now we have seen autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition, that refers to nutrition in plants and animals. So as a result of this nutrition, food is produced by autotrophs, and heterotrophs depends directly or indirectly on autotrophs. So our food is taken by heterotrophs, now it is being digested and broken down into simple component. So aapne dekha ki generally carbohydrates, they are broken into glucose, proteins are broken into amino acids, and lipids are broken into fatty acid and glycerol. But now if I have to take energy out of it, it needs more than one mechanism. So in animals or even in plant, there is a mechanism of breakdown of these molecules to release the chemical energy that is produced as a result of photosynthesis. So today we shall look into the details of respiration. Respiration, basically when the word is talked, it deals with one particular type of mechanism that takes place in the cell, that is breakdown of glucose into carbon dioxide and water. If it is done completely, but it may vary, it may not be complete breakdown of glucose into carbon dioxide and water. So how do we take it? The food is burnt in the cells of the body with the help of oxygen. That is our understanding in general. But normally there can be two situations. When food is broken down, the glucose is broken down, whether it gets oxygen or not, that's another question. If it gets oxygen, it will completely break down into carbon dioxide and water and produce a lot of energy. If it does not, it will break down into some intermediate compound like lactic acid, like ethanol and carbon dioxide, and produce less amount of energy. So in general, what happens? The food is broken down, it is digested, and the digested food material is now broken by the cells, and energy produced is stored in the form of ATP. So what is ATP? Adenosine triphosphate. That's a compound. So ADP, adenosine triphosphate, when combines with a phosphate, inorganic phosphate, it forms ATP, and that ATP is used as energy currency, as you can find here out, like currency, which can be utilized for doing all the work. And whenever there is some work done by the muscles or our body, any part, ATP is used. So ATP is the energy currency. You can take it very similar to charging and discharging of your equipments. Maybe you can take it as a mobile. When you talk whole day or maybe watch some program, your mobile gets discharged, so you have to plug it in and then recharge it. Respiration in animals can be divided into two components. Breathing, that means taking off the atmospheric oxygen either from the air or maybe from the water, and then taking it to the cells where it is used to break the glucose or food substrate. In case of plant, the mechanism for breathing may not be as specific as in case of animals, but there also exchange of gases takes place by the stomata. And the main process of this exchange lies in the process of diffusion. During daytime, the carbon dioxide is given out during respiration, but that is used for photosynthesis by plant. So plant releases oxygen during daytime, but during nighttime there is no photosynthesis going on as such, there is no splitting of water taking place. So respiration results in release of carbon dioxide. Hence sometime you might be asked not to sleep under a tree during night time.
Now, we can classify respiration into two types based on whether respiration is involving complete breakdown of glucose into carbon dioxide or water. So, glucose in the cell that is broken into a 3-carbon compound called as pyruvate. Glucose as such has got 6-carbon compound. Pyruvate has got certain options. If it gets oxygen, now the respiration will be called as aerobic respiration. And if it does not get oxygen, it will be called as anaerobic respiration. See here out. So, if it is a case of anaerobic respiration, it results into fermentation. In case of animals like that in the muscle cell, the pyruvic acid is converted into lactic acid. And this lactic acid, when accumulated, causes muscle fatigue. आपने देखा होगा अगर आप सडन एक्सरसाइज करते हैं, कोई स्पोर्ट्स खेल लेते हैं, तो आपके मसल में थोड़े फटीग आ जाते हैं. दैट इज बिकॉज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ लैक्टिक एसिड. क्योंकि आपकी बॉडी उतनी अमाउंट में ऑक्सीजन नहीं पहुंचा पाती उन सेल्स तक जितना उनको चाहिए. तो एज अ रिजल्ट जो भी ग्लूकोज है मसल्स में, दे आर ब्रोकन डाउन एनारोबिकली एंड लैक्टिक एसिड इज प्रोड्यूस्ड. इन केस ऑफ प्लांट्स, एक दूसरे प्रोसेस होती है फर्मेंटेशन में, जिसके रिजल्ट पे बनती है इथेनॉल एंड कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 एंड इथेनॉल. आपने ताड़ी के बारे में सुना होगा. यहां देख लीजिए, फ्रॉम पाम ट्री द सुक्रोज और ग्लूकोज सिरप दैट इज फर्मेंटेड बाय जाइमेज द एंजाइम एंड कन्वर्टेड इन टू इथेनॉल एंड कार्बन डाइऑक्साइड. एंड इफ द पायरुवेट गेट्स oxygen, then the pyruvate enters into mitochondria, and in mitochondria a specific process takes place which is called as Krebs cycle, and also electron transport chain you will read in the higher classes, that results in complete breakdown of glucose or pyruvate into carbon dioxide and water, thereby releasing huge amount of energy, to be very specific around 36 ATP and 686 calorie. So, one question is very, very important, and that is being asked, what is the fate of glucose? Glucose has got three fates. First of all, glucose when taken up in cytoplasm, it is broken down into pyruvic acid by the process of glycolysis. And pyruvate has got option whether it gets oxygen or not. If it gets oxygen, it further goes and into mitochondria and completely broken down into carbon dioxide and water and releasing huge amount of energy. That is called as aerobic respiration. If it does not, in case of animals, it forms lactic acid. In case of plants, it forms ethanol and carbon dioxide. And here you will see that glucose C6H12O6 in presence of 6O2 is broken down into 6CO2 and 6H2O and ATP. So, technically saying, this reaction is a catabolic reaction, breakdown reaction. It's not synthetic, it's a breakdown reaction. Apart of that, it's exothermic reaction because it produces heat or energy, right? So, where glucose is oxidized into carbon dioxide and water. Let us have a look at the differences between these two types of respiration. Generally asked in examination also. In case of anaerobic respiration, the reactant happens to be glucose only, no oxygen is needed. In aerobic, glucose and oxygen. The breakdown in case of anaerobic is incomplete. It yields only 2 ATP and the products are lactic acid in case of animal and ethanol in case of plant. Whereas, in case of aerobic respiration, it is completely broken down. Glucose is completely broken down and 36 to 38 ATP is formed and the end products are carbon dioxide and water. It involves cytoplasm as well as mitochondria, but anaerobic respiration takes place only in cytoplasm. So, according to the metabolic pathways, anaerobic respiration involves only glycolysis and fermentation, whereas in case of aerobic respiration, it will have glycolysis, link reaction. वो रिएक्शन जिससे पायरुविक एसिड
माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाएंगी, देन क्रेब्स साइकिल और फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। तो आप देख सकते हैं व्हाट इज द नेट आउटकम। नेट आउटकम क्या है ग्लूकोज के ब्रेकडाउन में? अगर ऑक्सीजन के एब्सेंस में ब्रेकडाउन होती है तो सिर्फ दो एटीपी बनेंगी, जबकि अगर ऑक्सीजन के साथ ब्रेकडाउन हो तो 36 एटीपी बनेगी। सो आई बिलीव इट इज वेरी मच कन्विंसिंग फॉर अस टू कंक्लूड दैट ऑक्सीजन सप्लाई ड्यूरिंग रेस्पिरेशन कैन मैक्सिमाइज द एनर्जी यील्ड। तो एरोबिक रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन की जरूरत होगी, जबकि एनारोबिक रेस्पिरेशन में ऐसी कोई जरूरत नहीं होगी। हमने अभी तक बात की कि एज अ रिजल्ट ऑफ रेस्पिरेशन कार्बन डाइऑक्साइड इज प्रोड्यूस्ड। अब इसको टेस्ट कैसे करेंगे? एक सिंपल एक्टिविटी है, बहुत आसानी से कर सकते हैं। एक टेस्ट ट्यूब लीजिए, स्टॉपर कॉक से उसे बंद कर दीजिए, उसमें एक बेंट ट्यूब डालिए एंड ब्रीद इट इनसाइड। और अंदर में जो सॉल्यूशन आपने डाला है दैट इज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, जिसे आप स्लेक्ट लाइम कहते हैं। तो मतलब क्या है? स्लेक्ट लाइम जब कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट करेंगी तो वो बनाएंगी कैल्शियम कार्बोनेट, जिसकी वजह से द फ्लूइड बिकम्स मिल्की। आप देखिए यहां पे मिल्किनेस अपीयर। सो मिल्किनेस इज अ श्योर शॉट टेस्ट फॉर प्रेजेंस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। यानी जब भी लाइम वाटर से आप कार्बन डाइऑक्साइड पास करेंगे दैट विल बिकम मिल्की। योर केमिस्ट्री टीचर विल टीच यू फर्दर दैट व्हाट इफ एक्सेस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इज पास थ्रू दिस। अगर एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड पास होगा तो अब कैल्शियम कार्बोनेट नहीं बनके कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनेगा विच इज सॉल्यूबल इन वाटर, एंड एज अ रिजल्ट व्हाट यू विल गेट? यू विल गेट नो मिल्किनेस। कैल्शियम बाइकार्बोनेट डिजॉल्व्स एंड मिल्किनेस ऑल्सो डिसअपीयर्स। तो ये एक्टिविटी है, इस एक्टिविटी को बड़े मजे में किया जा सकता है, आप भी ट्राई कीजिए। ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज ऑफ गैसेस। सो हमने ये एस्टैब्लिश किया कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ग्लूकोज के ब्रेकडाउन से ज्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलती है। इस पूरे प्रोसेस को आप दो पार्ट में बांट सकते हैं, ब्रीदिंग और एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, और उसके बाद गैस को सेल्स तक लेके जाना एंड देन सेलुलर रेस्पिरेशन। सो वेंटिलेशन सबसे इंपॉर्टेंट। आप सांस लेते हैं सो यू हैव टू वेंटिलेट। आपके लंग्स या थोरेसिक कैविटी में जो मूवमेंट्स होती हैं उनकी वजह से देयर इज अ चेंज इन द वॉल्यूम, जिसके कारण बाहर से हवा अंदर आएगी या अंदर से हवा बाहर की ओर जाएगी। आइए हम उसे देखते हैं। उससे पहले हम देखते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स को। इन एनिमल किंगडम देयर इज अ ह्यूज वेरिएशन इन द रेस्पिरेटरी ऑर्गन। कुछ ऑर्गेनिजम्स अपने बॉडी सरफेस से ही एक्सचेंज ऑफ गैस कर पाते हैं। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में तो खैर डिफ्यूजन विल बी सफिशियंट, जैसे स्पॉन्जेस, सिलेंट्रेट्स, फ्लैट वर्म्स। फ्रॉग जैसा ऑर्गेनिज्म अपने मॉइस्ट स्किन से करता है, अपने बक्कोफेरिंग से करता है और इवन लंग से करता है। इंसेक्ट के केस में ट्रैकियल ट्यूब्स होंगी और गिल्स पाई जाएंगी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म के केस में। लंग्स यू विल फाइंड इन रेप्टाइल बर्ड्स एंड मैमल्स। अब यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट बात आपको समझनी पड़ेगी। व्हाट इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेस्पिरेटरी ऑर्गन? अब रेस्पिरेटरी ऑर्गन की कैरेक्टरिस्टिक्स को हम एक और स्लाइड में डिस्कस करेंगे, लेकिन यहां आपसे बता दूं कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन होने के लिए सबसे पहले तो थिन मेम्ब्रेन होने की जरूरत है। मेम्ब्रेन हैज टू बी वेरी वेरी थिन। दैट रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर नीड्स टू हैव ह्यूज अमाउंट ऑफ ब्लड कैपिलरीज अराउंड इट। उसको हाईली वास्कुलराइज्ड वास्कुलाइजेशन कहते हैं। एंड एक्सटेंसिव सरफेस एरिया, सरफेस एरिया बहुत बड़ा होना चाहिए, राइट? सो दिस इज अबाउट रेस्पिरेटरी ऑर्गन। आपने कभी देखा है एक्वेरियम में आप अगर मछली को देखेंगे तो इट ब्रीथ्स एट अ फास्टर रेट, रेट ऑफ ब्रीदिंग इज मच हायर। वेर इन केस ऑफ ह्यूमन द रेट ऑफ ब्रीदिंग इज 12 टू 16 टाइम्स पर मिनट। व्हाई इट इज दैट? यानी आप कह सकते हैं द एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म दे ब्रीथ एट अ फास्टर रेट। यस, यू गेस इट राइट। बहुत सरल जवाब है, एयर में देर इज मोर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन विच अराउंड 21%, जबकि इन वाटर इट इज 6 to 7 ppm। सो डिजॉल्व ऑक्सीजन बहुत कम होने के कारण जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है उनको तेजी से रेट ब्रीदिंग अपना करना पड़ता है टू मीट देयर रिक्वायरमेंट। सो दैट्स अगेन अ हॉट क्वेश्चन दैट यू हैव नीड टू आंसर। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम को देखिए। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम इज मेड अप ऑफ एन इलैबोरेट ऑर्गन कॉल्ड एज लंग्स। देयर इज अ पेयर ऑफ लंग्स
जो कि लोकेटेड है थोरेसिक कैविटी में। आपके बॉडी में आप देखेंगे देर आर फ्यू कैविटीज, देर इज वन कैविटी हियर विच इज कॉल्ड एज क्रेनियल कैविटी जो बाउंडेड होता है स्कल से। उसके बाद दूसरी कैविटी है जिसे आप बोलेंगे थोरेसिक कैविटी जो बाउंडेड होगा आगे से स्टर्नम से और उसके बाद में रिब केज और पीछे में वर्टिब्रल कॉलम और उसके अंदर में आपको दिखाई देंगे लंग्स एंड हर्ट। नोज से ये शुरू होगा एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल इंटरनल नॉस्ट्रिल देन द फैरिंग्स फिर लैरिंग्स फिर ट्रैकिया और उसके बाद में ये आगे चल के फर्दर डिवीजन होना शुरू हो जाएगा यानी ट्रैकिया विल डिवाइड टू फॉर्म ब्रोंकस। अब ब्रोंकस फिर से डिवाइड करेंगे टू फॉर्म सेकेंडरी ब्रोंकस, सेकेंडरी ब्रोंकस विल फॉर्म टर्शरी ब्रोंकी, टर्शरी ब्रोंकी फिर बनाएंगी स्मॉलर ब्रोंकी या ब्रोंकियोल्स और अल्टीमेटली ब्रोंकियोल्स एंड करेंगे कुछ बलून लाइक स्ट्रक्चर में जिन्हें आप बोलेंगे एल्वियोलाई। सो रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऑर्गन्स को लेबल कर लीजिए आसानी से देखिए नेजल कैविटी नोज द फैरिंग्स लैरिंग्स या वॉइस बॉक्स आप चाहें तो यहां देख सकते हैं यहां पे जो वॉइस बॉक्स है दिस इज द लैरिंग्स। फैरिंग्स वो कॉमन एरिया है जैसे आपने डाइजेशन में देखा जहां से फूड पाइप और विंड पाइप अलग होते हैं। देन कम्स ट्रैकिया और ट्रैकिया की खासियत क्या है ट्रैकिया इज कवर्ड बाई सेमी सर्कुलर कार्टिलेजिनियस रिंग सी सेपरेट रिंग्स वहां पे होती हैं। अब ये रिंग सी सेपरेट क्यों होती हैं इसलिए होती हैं कि यदि यहां पे एयर प्रेशर बढ़े तो इट कैन अलाउ एक्सपेंशन ऑफ द ट्रैकिया और अगर एयर प्रेशर कम जाए तो उसको कोलैप्स होने नहीं देंगी दैट इज द रीजन। नाउ एट द लेवल ऑफ स्टर्नम ये ट्रैकिया विल एंटर द लंग्स व्हेन द ट्रैकिया एंटर द लंग्स इट फर्दर डिवाइड्स एंड फॉर्म्स ब्रांचेस जो कि आपने पीछे देखा प्राइमरी ब्रोंकस सेकेंडरी ब्रोंकस टर्शरी ब्रोंकस ब्रोंकियोल्स एंड अल्टीमेटली एल्वियोली। सो एल्वियोली इज द फंक्शनल यूनिट एल्वियोली वो फंक्शनल यूनिट है लंग्स की इसे हमेशा याद रखिए। जैसा कि हमने पहले भी कहा था किसी भी ऑर्गन को रेस्पिरेटरी ऑर्गन होने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स को फुलफिल करना पड़ता है जैसे लार्ज सरफेस एरिया का बहुत बड़ा होना थिन और परमिएबल वॉल ताकि आसानी से गैसेस एक्सचेंज हो पाए और एक्सटेंसिव ब्लड सरफेस ब्लड सप्लाई जैसे कि आप देखिए इसके बाहर में कैपिलरीज मौजूद हैं हियर यू कैन फाइंड। आपको मैं एक स्टैटिस्टिक्स दे दूं हमारे दोनों लंग्स में तकरीबन 600 मिलियन अल्वियोलीज पाए जाते हैं और अगर उनको खोलें तो उनका एरिया करीबन 80 स्क्वायर मीटर के बराबर होगा विच इज इक्वल टू अ टेनिस कोर्ट। इज इट नॉट फैसिनेटिंग इट्स रियली फैसिनेटिंग। आइए चलते मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग की उससे पहले हम अपने स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन को ध्यान से देख लें। ये देखिए आगे में ये स्टर्नम पीछे में रिब केज और ये वर्टिब्रल कॉलम ये मिलके बनाता है थोरासिक कैविटी और नीचे में देयर इज अ मसल लेयर ऑफ मसल कॉल्ड एज डायफ्राम और साथ में ये लंग्स जुड़ी हुई होती हैं रिब्स से जुड़ी मसल जिनको इंटरकोस्टल मसल कहते हैं उससे भी। अब आपको यहां एक और बात समझनी होगी प्रेशर वॉल्यूम रिलेशनशिप अगर वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर कमेगा एंड वाइस वर्सा। इस एक्सपेरिमेंट की मदद से समझाने की कोशिश की गई है देखिए इस बॉटल के नीचे यू विल फाइंड एक इलास्टिक मेम्ब्रेन लगा दिया गया है यहां बलून लगाया गया है जिसके एक छोर को बाहर की ओर रखा गया है एयर के कॉन्टैक्ट में। जैसे ही आप इस चेंबर इस ओवरऑल चेंबर का एरिया बढ़ाते हैं वॉल्यूम बढ़ाते हैं बाय पुलिंग द मेम्ब्रेन क्या होगा अंदर जो वॉल्यूम होगा वो बढ़ेगा और प्रेशर डिक्रीज करेगा तो बाहर से एयर विल मूव टू इनसाइड एंड इफ यू रिलीज इट ऑपोजिट ऑफ दिस विल टेक प्लेस यानी इंस्पिरेशन इनटेक ऑफ एयर एक्सपिरेशन एक्सूडिंग ऑफ एयर आप सांस भी वैसे ही लेते हैं। तो ब्रीदिंग में मैकेनिज्म क्या है मैकेनिज्म ये है कि डायफ्राम जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी और इंटरकोस्टल मसल्स बाहर की ओर जाएंगे तो आपके थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम क्या होगा बढ़ जाएगा और एज ए रिजल्ट एयर प्रेशर विल डिक्रीज एंड एयर विल मूव फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड। लेकिन एक्सपिरेशन की बात करें तो सिंपली ये डायफ्राम अपनी जगह को रिटेन करेंगी और देन वॉल्यूम विल डिक्रीज और एयर विल मूव आउट। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहां जो इसे एकॉम्प्लिश करता है।
So inspiration ko kehle, it's an active process. It takes around 2 seconds, whereas expiration is a passive process and it takes 3 seconds. आप देखिए यहाँ पे थोरैक्स की वॉल्यूम में क्या चेंजेस आ रही हैं. आप देखिए यहाँ पे दिस वॉल्यूम डिक्रीजेज इन केस ऑफ एक्सपिरेशन. इन केस ऑफ इंस्पिरेशन इट इज इंक्रीजिंग. सो इंक्रीजिंग इंक्रीज एंड डिक्रीज इन थोरासिक वॉल्यूम कॉजेज इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन. आप सांस लेकर देखें. व्हेन यू टेक ब्रीथ योर चेस्ट विल मूव आउट एंड सो डू योर एब्डोमिन. अब बात करते हैं एक्सचेंज ऑफ गैसेस की. गैसेस हमेशा मूव करती हैं अपने हायर पार्शियल प्रेशर से लोअर पार्शियल प्रेशर की ओर. तो जब एल्वियोली में जाएंगी तो वहां पे आप देखेंगे ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर करीबन 104 मिलीमीटर ऑफ मरकरी है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर अराउंड 40 मिलीमीटर ऑफ मरकरी है. जबकि जो कैपिलरी सराउंड करती हैं उनमें कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर 46 मिलीमीटर ऑफ मरकरी है एंड ऑक्सीजन का प्रेशर अराउंड 40 मिलीमीटर ऑफ मरकरी है. सो व्हाट डू यू से? सिंपली एल्वियोलर एयर से ऑक्सीजन मूव करेगी ब्लड में एंड ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड विल मूव टू एल्वियोलर एयर. यानी ब्लड इज कैरिंग दीज गैसेज विच आर मूविंग एट द साइट ऑफ एक्सचेंज बाई डिफरेंस इन द पार्शियल प्रेशर. अब यही कैपिलरीज जब ब्लड को लेके जाएंगे टिश्यूज में तो वहां देखिए चूंकि बहुत सारा ऑक्सीजन यूज हो जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत बनता है. सो नाउ कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम हियर विल मूव इन टू द ब्लड एंड ऑक्सीजन विल मूव बैक इन टू द सेल्स टू फैसिलिटेट फर्दर रेस्पिरेशन. सो देखिए डिफ्यूजन कई फैक्टर्स पर डिपेंड करती है. ये हम हायर क्लासेस में पढ़ेंगे. सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस, थिकनेस ऑफ रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन, पार्शियल प्रेशर एंड ऑल एंड ऑल. अब गैसेस एक्सचेंज इन लंग्स को देख लीजिए. लंग्स के अंदर में जो हमने कहा कि मेम्ब्रेन हैज़ टू बी वेरी वेरी थिन. ये जो तीन मेम्ब्रेन आपको दिखाई देंगे एल्वियोली के ये स्क्वामस एपिथीलियम, कैपिलरी के स्क्वामस एपिथीलियम और इनके बेसमेंट मेम्ब्रेन, ये तीनों मिलकर बनाते हैं रेस्पिरेशन मेम्ब्रेन एंड द थिकनेस इज वेरी वेरी लेस. दैट्स वाई गैस इज एबल टू डिफ्यूज easily. Now we'll see transport of gases. Blood के अंदर में एक component है, wonder component मैं कहता हूं उसे, hemoglobin. Hemoglobin है तो हिम्मत है. Hemoglobin is most important carrier of gases. Hemoglobin carries oxygen in the form of oxyhemoglobin. 97% of oxygen is carried like that and 3% of oxygen is in dissolved stage through plasma. जबकि कार्बन डाइऑक्साइड तीन तरीके से ट्रांसपोर्ट होंगी. तकरीबन 20-25% इज एक्सेप्टेड बाय आरबीसी इन द फॉर्म ऑफ कार्बामिनोहीमोग्लोबिन. अब देखिए हीमोग्लोबिन की एफिनिटी कार्बन डाइऑक्साइड के लिए बहुत है और कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए है. तभी कहते हैं ड्यूरिंग विंटर डेज जब घर में हम अंगीठी जलाकर सोते हैं तो कमरों को बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब कमरे बंद कर देंगे तो ऑक्सीजन का अमाउंट कम होगा एंड what will happen then? There will be incomplete combustion that results in production of carbon monoxide and that carbon monoxide will bind with hemoglobin. उसके बाद उसको वो नहीं छोड़ेगी और वो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाएगा and as a result patient